वेलकम स्टूडेंट, थर्ड लेक्चर ऑफ स्टैंडर्ड 12th, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर एडमिशन ऑफ ए पार्टनर। टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट गुजरात बोर्ड बुक्स सम नंबर 12। पी एंड क्यू आर पार्टनर्स। In routine way, account necessary for admission of a partner, revaluation account, partner's capital account, cash account. Here goodwill account not necessary because here direct adjustment of goodwill necessary in this sum. ये मैं आपको बाद में समझाता हूं, लेकिन यहां पे goodwill account की जरूरत नहीं है। Next one and last one, our balance sheet. Now P and Q are partners sharing profit and loss in the ratio of 3:2. Balance sheet of their firm as on 31st March 16 was as under. First of all, opening balance of capital given in the balance sheet P 70,000 and Q 50,000. You all know very well that capital account always credited by balance BD. Brought down 70,000 and 50,000. P and Q are old partner and R is a new partner. If any profit distributed between only old partner, not to new partner, but here profit not given at liability side. Now asset side, building, debtor, stock, cash, cash account available, opening balance of cash. Cash means our asset, it must be debited to balance BD 4000. And here goodwill given in balance sheet, that means it's an old value of goodwill. According to rule, old value of goodwill written off between old partners. Goodwill means our asset, and if it is written off, it is considered as a loss. Loss must be debited to only old partner. Profit given to old partner only, same way. Loss given to old partners only. Old value of goodwill in balance sheet, you see, 20,000. Distributed between P and Q in the ratio of 3:2. Old ratio. 20,000 in 3:2. Goodwill, G oblique W M, goodwill. $12,000, 3:2, $20,000, and $8,000. Now, adjustment. On about it, they admitted R as a new partner on the following terms. R will bring ₹60,000 as capital in cash. New partner brings capital. अगर नए को बिजनेस में आना है, पार्टनर बनना है, तो कैपिटल के पैसे लाने होंगे, इन्वेस्ट करने होंगे बिजनेस में. New partner R brings ₹60,000 cash as a capital. Capital brings by new partner, cash comes in, and whenever cash comes in, it must be debited. Cash account debit ₹60,000. It is given by R. R is a new partner. R is a giver, and giver account always credited to R account, 60,000. Cash account debit, 60,000. Particular opposite to R account. And R account credit, 60,000. Particular opposite by cash account. Next one. Goodwill is valued 30,000. Listen me carefully. It's a goodwill of entire firm. New value of goodwill of entire firm given 30,000. ये आज तक के दोनों सम में नहीं था. New value of goodwill. ये नहीं दी थी. ऐसा ही बोला था कि न्यू पार्टनर ब्रिंग गुडविल ₹20,000, न्यू पार्टनर ब्रिंग गुडविल ₹5,000, ऐसा बोला.
लेकिन यहां पे वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, इट्स अ वैल्यू ऑफ गुडविल फॉर एंटायर फर्म गिवन. व्हाई इट इज गिवन, लिसन मी केयरफुली, इट्स अ न्यू पॉइंट ऑफ गुडविल, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. आर कैन नॉट ब्रिंग हिज शेयर ऑफ गुडविल इन कैश. You all know very well that by admission of a new partner, it becomes lost for old partners. दोनों संग में आपको मैंने आपको बताया था कि अगर नया पार्टनर है उसके पहले ये दो हित है. अगर 90 रुपीज प्रॉफिट होता है तो 45-45 दोनों को मिलता है. रेशियो को भूल जाइए थोड़ी देर. Now new partner admitted and therefore 3 shares of profit. पहले दोनों के भी डिस्ट्रीब्यूशन होता था, अभी तीनों के भी होना है. तो इफ नाउ 90 रुपीज ऑफ प्रॉफिट देन डिस्ट्रीब्यूटेड बिटवीन 3 partners 30-30 and 30. पहले ये दोनों को ज्यादा मिलता था, नए के आने से ये दोनों को कम मिलता है. ये दोनों को 15-15 का लॉस हुआ और ये 30 रुपीज का टोटल लॉस दोनों का आया, वो ये ले गया. By admission of new partner, it becomes loss for old partner and therefore new partner is responsible to pay compensation to old partner and this compensation is known as a goodwill. नए के आने से पुराने को लॉस होता है. ये लॉस की भरपाई करने के लिए नया पुराने को गुडविल देता है. गुडविल देनी ही चाहिए नए पार्टनर को. यह बिजनेस है, कोई सदाव्रत नहीं है. इंफॉर्मेशन गिवन दैट आर कैन नॉट ब्रिंग हिज शेयर ऑफ गुडविल इन कैश. आर ने बोल दिया कि मेरे पास गुडविल का पैसा नहीं है, अगर आप बोले तो मैं आओ वरना नहीं आओ. तो आर को गुडविल तो देनी ही चाहिए क्योंकि इसके आने से यह दोनों को लॉस होता है, उसकी भरपाई करनी पड़ेगी. अगर आर के पास गुडविल के पैसे नहीं है तो हम डायरेक्ट एडजस्टमेंट कर सकते हैं. क्या कर सकते हैं? आर की कैपिटल यहां पे पड़ी है क्रेडिट साइड, अभी आर लाया ना 60,000, वो पड़ा है, उसमें से हम गुडविल के पैसे निकाल लेंगे. क्रेडिट है उसका 60,000, उसमें से अगर उठाना है तो क्या करना पड़ेगा? डेबिट. आर अकाउंट डेबिट. ये दोनों को गुडविल देनी पड़ेगी. ये दोनों के अकाउंट में डायरेक्टली क्या होगा? क्रेडिट टू पी अकाउंट टू क्यू अकाउंट. आर से उठाएंगे और पी और क्यू को दे देंगे. ये डायरेक्ट एडजस्टमेंट. अगर नया पार्टनर गुडविल कैश में नहीं लाता तो डायरेक्ट एडजस्टमेंट करके गुडविल लेनी ही पड़ती है. ये बिजनेस है क्योंकि नए की वजह से पुराने को लॉस होता है, उसकी भरपाई नए को करनी ही पड़ेगी. अगर वो कैश में नहीं लाता तो कोई बात नहीं, उसकी जो कैपिटल पड़ी है क्रेडिट साइड उसमें से गुडविल के पैसे उठा के इन दोनों को दे देना चाहिए, डायरेक्ट एडजस्टमेंट. इसीलिए ये सब मैंने गुडविल अकाउंट नहीं बनाया. अगर नया पार्टनर केस में गुडविल लाता है तो बनाना ही चाहिए गुडविल अकाउंट. यहां पर केस में नहीं लाता है पार्टनर, देयरफॉर डायरेक्ट एडजस्टमेंट नेसेसरी. डायरेक्टली यहां से उठाकर इन दोनों को दे देंगे, गुडविल अकाउंट यहां पर जरूरी नहीं है. नो क्वेश्चन इज दैट आर इज नॉट एबल टू ब्रिंग एनीथिंग एज अ गुडविल, नो प्रॉब्लम एट ऑल. We can get goodwill from R by direct adjustment, R account debit to P account to Q account. But question is that how much rupee is receivable from R as a his share of goodwill? Here goodwill of entire firm given 30,000. ये तो पूरी firm की goodwill है 30,000. इसमें R को कितने रुपये देने पड़ेंगे? तो जितना शेयर है आर का उतना रुपया देना पड़ेगा. लिसन मी केयरफुली, हियर न्यू रेशियो गिवन, न्यू प्रॉफिट एंड लॉस शेयरिंग रेशियो ऑफ ऑल पार्टनर डिसाइडेड 5:2:3. लिसन मी, न्यू रेशियो पी क्यू आर 5:2:3. 5:7:3:10. 5:7:3:10. ये टोटल अपॉन लिखना चाहिए. इट्स अ शेयर ऑफ आर, इट्स अ गुडविल ऑफ एंटायर फर्म एंड न्यू पार्टनर आर इज रिस्पॉन्सिबल टू पे गुडविल इक्वल टू हिज शेयर. ये आर का नया जो पार्टनर है उसका शेयर बिजनेस में 3:10 है.
तो ये टोटल गुडविल है एंटायर फर्म के, उसमें इनको 3/10 शेयर देना पड़ेगा, दैट्स ऑल। टोटल गुडविल 30,000, फ्रॉम दिस आर इज रिस्पॉन्सिबल टू पे 3/10, उसके शेयर कितनी गुडविल देनी पड़ेगी, 00 आउट 3,000 थ्री 9,000, डेफिनेटली आर के पास से 9,000 रुपीज लेने पड़ेंगे गुडविल के। उसकी क्रेडिट पड़ी है कैपिटल, उसमें से उठाएंगे, नहीं लाता है तो कोई बात नहीं, उसकी कैपिटल में से उठा लो, क्रेडिट है उठाना है तो डेबिट, आर अकाउंट डेबिट टू पी अकाउंट टू क्यू अकाउंट। नाउ क्वेश्चन इज दैट 9,000 विथड्रॉल फ्रॉम आर एज अ गुडविल एंड क्रेडिटेड टू पी एंड क्यू, बट फ्रॉम 9,000 रुपीज हाउ मच रुपीज क्रेडिटेड टू पी एंड हाउ मच रुपीज क्रेडिटेड टू क्यू। ये 9,000 उठाएंगे और ये दोनों को देना है, लेकिन 9,000 में से इसको कितना और इसको कितना, ये गुडविल क्यों मिलती है भाई इसको, क्योंकि नए की वजह से पुराने को लॉस होता है, सेक्रीफाइस करता है ये दोनों पुराने, तो ये दोनों को जितना लॉस होता है उतनी गुडविल देनी चाहिए। लॉस का रेशियो यानी इन सेक्रीफाइस रेशियो, मैंने फर्स्ट सम में आपको बोला कैसे मिलता है, तो ओल्ड रेशियो में दोनों ही थे पार्टनर, ज्यादा मिलता था इसको पी एंड क्यू। ओल्ड रेशियो दिया गया है यहां पे 3:2, 3 and 2, 5, 3 and 2, 5, 3 5 and 2 5, इसमें ज्यादा मिलता था, इसमें कम मिलता है, तो ज्यादा में से कम माइनस करो, ओल्ड रेशियो माइनस न्यू रेशियो इक्वल टू सेक्रीफाइस रेशियो, लिसन मी केयरफुली, नाउ सेक्रीफाइस रेशियो पी, ओल्ड रेशियो 3/5 माइनस न्यू रेशियो 5/10, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन 10 3 जा 30 माइनस 5 5 25 upon 10 5 50, 30 minus 25 equal to 5/50, फिर से क्रॉस मल्टीप्लीकेशन 10 3 जा 30 minus 5 5 जा 25 upon 10 5 जा 50, 30 minus 25 equal to 5/50, P को सेक्रीफाइस हुआ 5/50, आर ओल्ड रेशियो 2/5 माइनस न्यू रेशियो 2/10, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन 10 2 जा 20 माइनस 5 2 जा 10 अपॉन 10 5 जा 50, 10 2 जा 20 माइनस 5 2 जा 10 अपॉन 10 5 जा 50, 20 minus 10 10 upon 50, सेक्रीफाइस रेशियो 5/50 10/50, 50 50 equal 5:10, 5 1 जा 5 5 2 जा 10, 1:2 सेक्रीफाइस रेशियो। न्यू पार्टनर आर इज रिस्पॉन्सिबल टू पे गुडविल 9,000 इक्वल टू हिज शेयर, टोटल गुडविल ऑफ एंटायर फर्म 30,000, फ्रॉम दिस हिज शेयर 3/10 एंड टोटल अमाउंट पेएबल बाय आर 9,000 एज अ गुडविल। नाउ डायरेक्ट एडजस्टमेंट, आर की पैसे क्रेडिट है उसमें से उठाना है तो क्या करना पड़ेगा, डेबिट, आर अकाउंट डेबिट, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट 9,000 ये उठाया यहां से और ये दोनों को देना है, किसको कितना देना है 9,000, सेक्रीफाइस रेशियो में ये कंप्लीट है 1:2 पी अकाउंट टू क्यू अकाउंट 1:2 में 9,000 यानी 3,000 and 6,000, आर अकाउंट डेबिट 9,000, पर्टिकुलर ऑपोजिट बॉथ टू पी अकाउंट
पी और क्यू में डायरेक्ट एडजस्टमेंट करने पड़ेंगे, 3000 क्रेडिटेड टू पी एंड 6000 क्रेडिटेड टू क्यू, पर्टिकुलर अपोजिट बाय आर ए मार्क। ब्रैकेट में लिख सकते हैं गुडविल। अगर नया पार्टनर गुडविल नहीं लाता कैश में तब भी उसके पास से लेने पड़ेंगे, तो डायरेक्ट एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। उसकी कैपिटल क्रेडिट होती है, उसमें से उठाना है तो डेबिट, न्यू पार्टनर अकाउंट डेबिट टू ओल्ड पार्टनर अकाउंट क्रेडिट। लाता है तो अगले दोनों सम में हमने देखे कि लाए तो क्या करे और नहीं लाता है तो क्या करे, इस सम में आपको समझाया, इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा। नेक्स्ट वन, वैल्यू ऑफ लैंड एंड बिल्डिंग 90,000। ऊपर देखिए, लैंड एंड बिल्डिंग गिवन इन बैलेंस शीट 80,000, मीन आवर एसेट, एसेट साइड। नाउ रीवैल्यूड 90,000, 80,000 गिवन, 90,000 रीवैल्यूड मीन्स इंक्रीज बाय 10,000। Building increase, our asset increase, and whenever asset increase is considered as a profit, it must be credited to revaluation account by building. Next one, bad debt reserve is to be provided at 5% on debtors. You see debtors in balance sheet, inner column debtors 22. माइनस बैड डेट रिजर्व 2000, ये बैड डेट रिजर्व है, लाइकली टू बी इन फ्यूचर, अभी ये तय नहीं है कि ये बैड डेट्स होगी, होने की हमको आशंका है, उसका प्रोविजन, उसको बोलता है बैड डेट रिजर्व। ये बैड डेट्स अभी हुई नहीं, इसीलिए इनर कॉलम है वही सही डेटर्स है, 22,000 डेटर्स एसेट साइड 22, यही सही है, इनर कॉलम में है। एडजस्टमेंट में कहा है bad debt reserve is to be provided at 5% on debtors minus BDR 5%. 5% of 22,000 will be 1100. 20,900. Here you see in balance sheet 2000 bad debt reserve already given in balance sheet. But new BDR 1100, that means our loss decrease. पहले आशंका थी कि 2000 loss होगा, लेकिन अभी आशंका है कि 1100 ही loss होगा. Loss decrease, and loss decrease means our profit. It must be credited to revaluation account. अगर यह बढ़ता है, bad debt reserve बढ़ता है तो loss होता है, तो debit करना पड़ेगा. लेकिन यह down हुआ, मतलब loss down का मतलब profit. Credited to revaluation account, bad debts reserve. कितना डाउन हुआ? 2000 दिया गया है, नया है 1100, 900 डाउन हुआ। Next one, value of stock is to be reduced by 400. Yes, stock given 36,000. Stock means our asset, asset side. माइनस डिक्रीज रिड्यूस 400, 35,600 स्टॉक डाउन, अवर एसेट डाउन, इट्स अ लॉस डेबिट एट 400। नेक्स्ट वन, क्रेडिटर्स ऑफ 500 आर नॉट टू बी पेड। Creditors here given 22,000. Creditors means our liability. From this information given that 500 not payable. Minus. Creditor down, our liability decreased. And whenever liability decrease is considered as a profit, it must be credited to revaluation account. Creditors. New profit and loss sharing ratio 5:3. ये तो आ गया। अभी balance sheet check करो, अगर कोई item बाकी है तो लिखो। Capital लिख दी, provident fund, our liability, PF. Thank you.
18,000, एसेट साइड बिल्डिंग आ गया, डेटर्स आ गया, स्टॉक आ गया, कैश लिख दी पहले से और गुडविल को रिटर्न ऑफ कर डाली क्योंकि ये ओल्ड एसेट है, सब कुछ कंप्लीट। नाउ टाइम फॉर टोटल रिवैल्यूएशन अकाउंट 11,400 माइनस 400 इक्वल टू 11,000 नेट प्रॉफिट। नेट प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूटेड बिटवीन ओल्ड पार्टनर्स, ये पुराने को ही मिलेगा, ओल्ड रेशियो है 3:2। 11,000 3:2 6,600 4,400 Now total 79,600 60,400 and 60,000 opposite 79,600 60,400 or 60,000 minus 67,600 52,400 51,000 It's a balance of capital to balance CD liability side capital P, Q and R 67,600 balance of capital 52,400 and 51,000 now cash account total 64,000 by balance CD cash asset side 64,000 cash means our asset now total of balance sheet 10,500 2,10,500 Sum is over. Listen me carefully. Practice is most necessary for mastery. Share with maximum student. Thank you very much.